हेलो फ्रेंड्स, मुंशी प्रेमचंद जी की कहानियाँ प्रसिद्धि के चरम पर रही हैं। यदि मैं आपसे पूछूं कि पूस की रात, पंच परमेश्वर, कफन, ईदगाह किसकी कहानियाँ हैं, तो आप झट से बता देंगे कि मुंशी प्रेमचंद जी की कहानियाँ हैं, क्योंकि भाईचारे का संदेश देती ये कहानियाँ हमने अपने स्कूली पाठ्यक्रम में भी पढ़ी हैं। परंतु यदि मैं आपसे पूछूं कि जिहाद किसकी कहानी है, तब अवश्य ही आप नहीं बता पाएंगे, क्योंकि पाठ्यक्रम से अलग कहानियाँ पढ़ने का शौक़ कम ही लोगों को होता है। तो आपको बता दूं कि जिहाद भी मुंशी प्रेमचंद जी की कहानी है। इस्लाम के अत्याचार के सामने एक डरपोक हिंदू युवक की कायरता व एक अन्य वीर हिंदू युवक व युवती की निर्भीकता दिखाती इस गुमनाम कहानी को आज आप धैर्य के साथ अवश्य पढ़ें। इसी उद्देश्य से मैं ये वीडियो बना रही हूँ।